गुड मॉर्निंग, जय मसीह की आप सबको। मेरा सुबह का संदेश लेके मैं फिर आपके लिए हाजिर हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं 28 विश्वास के ऊपर ये प्रचार कर रही हूँ, और मैं बाइबल यूट्यूब पे मैं डाल रही हूँ, और हफ्ते में मैं दो डाल रही हूँ, और जिससे कि आप लोग इसको फॉलो कर सकें और देखें कि हमारे प्रोटेस्टेंट चर्च जो है उनका विश्वास क्या है। And I'm putting to every week, I'm putting two lectures on 28 beliefs, and I hope and pray that my viewers will be able to understand how we Protestants believe, and these beliefs are taken from the Bible. And today's chapter that we are taking is chapter 4, God the Son. Since this topic is too vast, I've taken it into four series, so I will be putting it daily one series. So that we will be able to complete this topic this week itself, and then we continue with the next topic, that is chapter 5. So therefore we want to carry on with this topic, and if you like this topic of mine, my series that I'm trying to put on YouTube, I will request you to please subscribe to my channel by clicking onto the bell icon also after you subscribe, and comment and view, so that you will be able to better understand when I can upload the next video. You will be able to get the information for my next video. मैं चाहती हूँ कि अगर आपको ये मैसेज अच्छा लग रहा है जो कि मैं डाल रही हूँ यूट्यूब में, मैं ये चाहती हूँ कि आप लोग इसको सब्सक्राइब कीजिए, और बेल आइकॉन जो है उसको जरूर क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि बेल आइकॉन क्लिक करने से आप लोगों के पास मेरा अगला वीडियो जो मैं डालूंगी उसका मैसेज आ जाएगा, और आप उसको आराम से घर बैठे देख सकते हैं। क्योंकि ये टॉपिक बहुत वास्ट है, बहुत बड़ा है, गॉड द फादर, गॉड द सन, इसलिए मैंने इसको चार सीरीज में लिया है, और मैं डेली एक सीरीज डालूंगी यूट्यूब में, ताकि हम इस हफ्ते इस टॉपिक को कवर कर सकें। और मैं सोचती हूँ कि आपको ये बड़ा अच्छा लग रहा है, मुझे बहुत आंसर आ रहे हैं फेसबुक पे भी, और मैसेंजर में भी, और व्हाट्सएप में भी, ये लोग इसको अप्रिशिएट कर रहे हैं। मैं उसका परमेश्वर का तहे दिल से धन्यवाद देती हूँ। आई थैंक गॉड फॉर टचिंग द हार्ट्स ऑफ द बिलीवर्स इन जीसस क्राइस्ट, दोस हु आर लिसनिंग एंड दोस हु आर स्टिल ग्रोपिंग इन डार्कनेस, and I want that this message should go to them also. So therefore, I would like to request you to please listen carefully and understand. And if you have any question, you can just leave it on my Facebook or on my WhatsApp. Okay, let's pray. Our Father in heaven, once again, we want to thank you for a wonderful, beautiful day you have shown to us. We know that we are believers in Jesus Christ. We want you to fill us with the Holy Spirit right now. Touch the hearts of the people who will be listening to this message as we cover this topic, God the Son, in four series. Touch my heart, touch my lips. Give me understanding power so that I may reach out to people, and people will be able to see you through this message of mine that I'm going to upload on the YouTube. Bless me, bless my listeners, for I ask these two blessings in Jesus' name. Amen. जैसे कि मैंने कहा, God the Son बहुत खास टॉपिक है, मैं चार सीरीज में से लूंगी, और यहाँ पे जो है हम स्टार्ट करेंगे नंबर्स गिनती उसका 21वां अध्याय, और साथ में आज से अगर देखा जाए तो यहाँ पे जो है, पूरा तो नहीं पढ़ूंगी, लेकिन ये है कि ये लोग नहोर पहाड़ से होके, और ये जा रहे थे जंगल में, और एदोम देश से लाल समुद्र को पार करके उसके चारों उसके साइड से होते हुए ये लोग निकल रहे थे, और यहाँ पे जंगल में जो है इन्होंने परमेश्वर को जो है बुरा बुरा कहने लगे। अगर हम देखें परमेश्वर के विरुद्ध बातें करने लगे, पांचवी आयत में लिखा हुआ है 21:5 में, फिर परमेश्वर ने विषैले सांप जो हैं इधर जंगल में इनके लिए छोड़ दिए, चाहे वो किचन में जाएं चाहे खाना पकाएं, लेकिन वो विषैले सांपों ने इनको डसना शुरू कर दिया। God brought out serpents which were vipers, okay,
full of poison. They were injecting their poison into the bodies of these children of Israelites who were against God. जब हम परमेश्वर के खिलाफ ऐसा करते हैं तो परमेश्वर हमें सजा भी देता है. And we know the nature of Israelites, and we being the modern Israelites, we also have the nature of grumbling. Okay. And we come back again to God, and God is always there. A kind God, a gracious God, a merciful God, who is always trying to help us out. Okay. So when we look at God here, He is ever willing to help us out and see that we are coming out of our miseries. Okay. When He is bringing miseries to us, we know He also has love for us. Okay. वो हमें परेशान, वो हमें मुसीबत में भी डालता है, वो हमें सजा भी देता है, लेकिन वो दयावान खुदा है जो कि हमारे पर रहम करता है. और वो रहम ऐसा उसका महान है, उसका प्यार इतना महान है कि वो फिर हम पे तरस खा के हमारे सारे पापों को भूल जाता है और उन्हें माफ भी करता है. तो यहाँ पे जो है एक रेमेडी दी, जब मूसा के पास लोग आए कि हमें इन सांपों से बचा, हमारे इतने लोग मर गए हैं और मर रहे हैं, हर पल पल में लोग मर रहे हैं. और मूसा जो है ईश्वर के पास जाता है और परमेश्वर ने उसे बड़ा अच्छा सलूशन दिया कि एक सांप जो है पीतल का सांप बना और उसको खंभे पे लटका दे. आप लोग सोच रहे होंगे कि ये क्या बता रही हैं मिसेस सिंह कि खंभे पे उसको लटका देना, वो भी उस सांप को जो जहरीला सांप है पीतल का बनाया. और हम देख रहे हैं कि एक सही है, गर्मी गर्मी को मारती है. ओके. यहाँ पे अगर देखा जाए तो शैतान का जो सिंबल है वो है सांप. आपने देखा होगा कि शैतान जो है बागे हदन में आया था सांप बन के, और हवा को उसने बरगलाया और उसके बरगलाहट में आ गई. प्रकाशित वाक्य 12 में देखा जाए तो ये शैतान जाहिर करता है पुनः लोगों को पाप की तरफ ले जाना, धकेलना लिटरली. तो ये जो था यहाँ पे हम देखें कि परमेश्वर ने जो सलूशन दिया कि जो कोई भी इस सांप को, पीतल वाले सांप को ऊपर करके देखेगा, नजरें ऊपर उठाएगा, तो वो अगर काटा हुआ भी है सांप का वो बच जाएगा. So then God gave the order to Moses, and so He says, whoever looks at the serpent on the pole will be saved, he will not die. This was a remedy for their sin. Now let's just go to Yohana, okay, John, तीसरा अध्याय उसकी 14-15 आयत में हम जाएंगे और यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे हमें यूहन्ना क्या बताना मांग रहा है. तीसरे अध्याय के 14-15 यहाँ पे लिखा हुआ है, जस्ट एज द लाइकनेस ऑफ द सर्पेंट दैट स्टंग वाज लिफ्टेड अप ऑन अ पोल. ओके. सर्पेंट दैट स्टंग वाज लिफ्टेड अप ऑन अ पोल, Jesus made in the likeness of sinful flesh was to be lifted upon on the shameful cross. Okay. 3:14-15 मैं हिंदी में पढ़ूंगी. यहाँ पे इस तरीके से लिखा है, और जिस रीति से मूसा ने जंगल में सांप को ऊंचे पर चढ़ाया, और उसी रीति से अवश्य है कि मनुष्य का पुत्र भी ऊंचे पर चढ़ाया जाए, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वह अनंत जीवन पाए. तो हम यह देख रहे हैं कि वो जो क्रॉस है, जो कि पोल है, पोल जाहिर करती मसीह का क्रूस. ओके. और मसीह जब क्रूस पे चढ़ाए गए थे तो उन्होंने जो है दुनिया का पाप अपने सर पे ले लिया था, और दुनिया का पाप किसने जब फैलाया, शैतान. तो यहाँ पे जो दिखाया है, यीशु मसीह पाप बना आपके और मेरे लिए. He became sin because of you and me, and he took the sins of everyone who had lived on this earth during his time. आज भी यीशु मसीह ने अपने हमारे पाप अपने ऊपर ले लिए ताकि हमें मुक्ति मिल सके. By looking to Christ, hopeless humanity can find life. Okay, अगर हम यीशु मसीह की तरफ देखेंगे, अगर हम गमगीन हैं या हमारे में कोई आशा नहीं है, तो
हमारे को मसीह में एक नया जीवन मिलेगा। अब हम देखते हैं कि यीशु मसीह को जो है, ये जो यहाँ पे मैंने पढ़ा कि क्रूस पे उन्हें लटकाया जाएगा और उसके पाप, हमारे पाप अपने ऊपर लेगा, और ये जिससे पहले इस दुनिया की सृष्टि हो उससे पहले ही ये ऑलरेडी प्लान तैयार हो गया था कि यीशु मसीह जो हैं इस प्लान के हिस्सेदार होंगे और वो इस ज़मीन पे एक मनुष्य की शक्ल में आएंगे और एक मनुष्य का देह धारण करेंगे और फिर वो इस जगत के लिए अपनी जान देंगे। तो ये एक ऑलरेडी प्लान ऑफ सेल्वेशन था, दिस वॉज ऑलरेडी डन प्रिपेयर्ड वेल इन एडवांस इवन बिफोर मैन वॉज क्रिएटेड। ओके, गॉड्स प्लान टू रेस्क्यू दोज हु स्ट्रेड फ्रॉम हिज ऑल वाइज काउंसिल, ओके, एंड डेमोंस्ट्रेट हिज लव। यूहन्ना 3:16 में कहता है, फॉर गॉड सो लव्ड द वर्ल्ड दैट ही गेव हिज ओनली बिगॉटन सन, that whosoever believeth on him should not perish but have eternal life. यूहन्ना 3:16 में बता रहा है कौन है, यीशु मसीह जो है परमेश्वर का पुत्र है, वो इस दुनिया में आया ताकि हमें हम नाश ना हो बल्कि अनंत जीवन पाए। तो यहाँ पे एक पहला पत्रस 1:19-20 में जो है बताया गया है, इन दिस प्लान हिज सन वॉज फॉर ऑर्डेन, उसको पहले ही अभिषेक कर दिया था, अनॉइंट कर दिया था, before the foundations of the world as a sacrifice for sin to be hope for the human race. Pehla Patras 1:19-20, ab apni bible khol ke isko hindi mein pad sakte hain, aur yahan pe kya pehle hi plan bana liya gaya tha ki yeshu masi is duniya mein aayenge isse pehle is duniya ki srishti ho. Aap dekh sakte ki khuda kitna far sighted hai. God had already foreordained his son that he knew that Satan is going to create a lot of problems. So therefore, there was already a plan laid out for the humanity. And this was the plan to bring forth his son in the form of a human being and to live among the people and then to die on the cross. Okay. Jahan pe hum dekhte hain ki jaise hi Adam aur Hawa ne paap kiya, okay, God gave the hope by promising to introduce a supernatural enmity between serpent and the woman. अब हम देखेंगे कि यहाँ पे 3:15 उत्पत्ति में अगर देखें तो यहाँ पे लिखा हुआ, he shall bruise your head. He is the savior, okay? Shall bruise your head is the serpent's head, okay? और you, मतलब Satan, and you शैल ब्रोज हील, हम देखते हैं शैतान का नेचर क्या, सॉरी सरपेंट का नेचर क्या है, सांप जिसे आप कहते हैं, स्नेक, सर्प, ओके, कुछ भी नाम ले लीजिए, इसका नेचर क्या है, ये मनुष्य के हील में पैरों की तरफ जो है वो निचले वाले हिस्से में हमेशा काटने की कोशिश करता है और अपना जहर वहां पे छोड़ देता है। आदमी का जो नेचर है वो है, सांप को हमेशा वो बीच में से नहीं मारता, वो पूंछ की तरफ से नहीं मारता, वो उसके सर पे अटैक करता है। तो हम जब देखते हैं कि यहाँ पे बताया गया 3:15 में, मैं पढ़ूंगी उत्पत्ति का, यहाँ लिखा है, और मैं तेरे और इस स्त्री के बीच में और तेरे वंश और इसके वंश के बीच में बैर उत्पन्न करूंगा, वह तेरे सिर को कुचल डालेगा और तू उसकी एड़ी को डसेगा। When we look at, I will put enmity between him and this woman. Woman हम देखें अगर चर्च को जाहिर करती है, कलीसिया को जाहिर करती है, woman symbolizes church and says, मैं तेरे और स्त्री के बीच में, okay, इसके बीच में शैतान और स्त्री के बीच में बैर उत्पन्न करूंगा, तेरे वंश और इसके वंश के बीच में बैर उत्पन्न करूंगा, वह तेरे सिर को कुचलेगा। आदमी जो है, यीशु मसीह ने जो है उसको सिर को कुचला जब वो सलीब पे उन्हें चढ़ाया गया, वहां पे शैतान सोच रहा था कि अब तो मैं जीत जाऊंगा, कि यीशु मसीह तो मर जाए, मरेंगे नहीं और ये क्रूस पे से उतर आएंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। और यहाँ पे शैतान की सबसे बड़ी हार होती है,
So when we look at here, from this mankind looked upon the promised one. Who is the promised one? Jesus Christ is the promised one. यीशु मसीह जो है वो एक वायदा किया हुआ वाचा का उसने परमेश्वर ने जो वायदा किया था उसके मुताबिक इस जमीन पर आए. After sin entered, God instituted animal sacrifice to illustrate the mission of the Savior to come. हम देखते हैं कि यूहन्ना कहता है कि behold the Lamb of God. यूहन्ना कहता है वो देखो परमेश्वर का मेमना. यीशु मसीह वहां से जा रहे थे और यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला वो देखता लोगों का था देखो परमेश्वर का मेमना. जो कि यहाँ पे जो है आदम और हवा की गलती के बाद से क्या हो गया, उन्होंने जो है एक मेमने सैक्रिफाइस कुर्बानी शुरू करी आदमी के लिए कि उसको जो है एक मेमना एक साल का बच्चा लेके जाना है. आप इमेजिन कर सकते हो कि ये जो सैक्रिफिशियल सिस्टम है द सिंबॉलिक सिस्टम ड्रामेटाइज्ड द मैनर इन विच गॉड एंड सन वुड इरेडिकेट सिन. ओके, ये उत्पत्ति 11:11 में हम देखेंगे पहली सैक्रिफाइस जो कि आदमी ने की वो थी हाबिल, आदम का बेटा, और उसकी कुर्बानी में क्या था, मेमना था. और केन की कुर्बानी में फल फ्रूट थे जो कि परमेश्वर ने एक्सेप्ट नहीं किया. परमेश्वर का कहना था इब्रानियों 9:22 में विदाउट शेडिंग ऑफ द ब्लड देयर इज नो रेमिशन ऑफ सिन. जब तक खून नहीं बहाया जाएगा कुर्बानी के थ्रू आत्मी को मनुष्य को उसके पापों के से छुटकारा नहीं मिल सकता है. यहाँ पे हम देखते हैं कि पहली सेक्रीफाइस जो हाबिल ने की और केन ने फल फूल लेकर आया अपने गार्डन से. तो यहाँ पे जो है आफ्टर हिज एक्सोडस फ्रॉम इजिप्ट द सेक्रीफिशियल ऑफरिंग्स वर कंडक्टेड इन अ टैबरनेकल एज पार्ट ऑफ द कवेनेंट रिलेशनशिप बिटवीन गॉड एंड द पीपल. ओके, एक्सोडस निर्गमन 25:8 में लिखा हुआ है Let them make me a sanctuary that I may dwell among them. उनको मेरे लिए एक घर बनाने दो ताकि मैं उसमें वास कर सकूं. Okay. परमेश्वर की हैकल बनाओ. Okay. निर्गमन 25:8 में लिखा हुआ है. और ये जो है यहाँ पे जो हैकल बनाई गई थी अगर हम देखें इब्रानियों 8:1-5 में और निर्गमन 8:9-40 में अगर देखें जिस प्रकार का ढांचा जो स्वर्ग में था परमेश्वर ने मूसा को बोला उसी प्रकार का उसके मेजरमेंट माप और जो है पहला कमरा कैसे बनना दूसरा कैसे बनना पवित्र स्थान में क्या होना चाहिए महापवित्र स्थान में क्या होना चाहिए आंगन में क्या होना चाहिए और ये तंबू का कैसे कितना कितना उसका मेजरमेंट होना चाहिए बिल्कुल एग्जैक्ट जो कि आसमान में स्वर्ग में जो हैकल बनी हुई थी उसी के ढांचे पे जो है इसको जो है यहाँ पे बनाया गया और यहाँ पे जो है कुर्बानी की गई. ओके, कुर्बानी यहाँ पे की गई है वो इसलिए ताकि मनुष्य को जो है जब तक यीशु मसीह इस दुनिया में नहीं आए और अपनी जान आपके और मेरे लिए ना दें उस पे तब तक ये कुर्बानी का सिस्टम जो है वो चलता रहना चाहिए. Tabernacle built by Moses according to heavenly pattern, the sanctuary and its services were instituted to illustrate the plan of salvation. इसका भी एक जो plan of salvation जो बनाया गया था उसके मुताबिक जो tabernacle जो या hackle जो बनाई गई थी वो मूसा को मौका मिला था बनाने का और उसने जो है वैसे ही बनाया जैसे कि परमेश्वर ने उसको बताया. तो यहाँ पे देखते हैं to obtain forgiveness. A repentant sinner brought a sacrificial animal that had no blemish to represent the sinless savior. ये जो मेमना उसे लाना था एक साल का होना चाहिए इसमें कई स्पेसिफिकेशंस थे उसकी कोई बीमारी नहीं होनी चाहिए कोई उसमें दाग नहीं होना चाहिए बिल्कुल एक साल का बच्चा जो है वो होना चाहिए. हम ये देखते हैं कि अगर हमारे घर में कोई जानवर अगर हमने पाल रखा है
और अगर वो इतना प्यारा है, छोटे बच्चे छोटे फन में बहुत प्यारे होते हैं. Children, you know, when you look at the small, whether it's an animal's child or it's a human being's child, they are very cute and loving and they look angelic. And same thing represents for the animals also. Now here, आप सोच सकते हो कि ये लोग जो थे चरवाहे थे Israelites, और सबके पास भेड़ बकरियां थी और इनके सबके भेड़ बकरियां जो उनके बच्चे होते थे, अब उनमें से उन्हें सबसे अच्छा चुनना पड़ता था. अगर भेड़े हैं तो सबसे अच्छी भेड़ एक साल का बच्चा होना चाहिए, अगर बकरियां है तो सबसे पहले एक भेड़ मेल होना चाहिए और उसको इन्हें चुनना पड़ता था जिसमें कोई बीमारी ना हो, कोई दाग ना हो, किसी भी तरीके का कुछ ना हो और देखने में बहुत अच्छा हो. और ये जो है रिप्रेजेंट करता है, मेमना रिप्रेजेंट करता है यीशु मसीह जिसका नेचर सिनलेस है. तो इस तरीके का जो इन्हें मेमना लाना पड़ता था. अब आप सोचो कि लय व्यवस्था विवरण में पहले अध्याय के तीसरे चौथी आयत में लिखा हुआ है, सिनर देन वुड प्लेस हिज हैंड अपॉन द इनोसेंट एनिमल एंड कन्फेसेस. अब वो जो एनिमल लाया उसके ऊपर उसको अपने हाथ रखने हैं और हाथ ऊपर रख के ऐसे, और उसको जो है अपने पाप को जाहिर करना है और अपने पापों की क्षमा मांगनी है. This act symbolized transfer of sin from the guilty sinner to the innocent victim, depicting the substitutionary nature of the sacrifice. अब ये जो है, ये जो एनिमल है जो कि एक साल का मेमना है, वो तो इनोसेंट है, उसमें कोई दाग नहीं है, वो कोई बीमार नहीं है, वो बड़ा हेल्दी है, और उसके ऊपर जो एक पापी इंसान अपने गुनाह डाल रहा है, एक तरीके से ये सब्स्टिट्यूशनरी इसको सब्स्टिट्यूट कर रहे हैं यीशु मसीह से, क्योंकि यीशु मसीह जाहिर करता है वो मेमने को. तो यहाँ पे जो है सिनर जो है वो गिल्टी है, वो ग्लानी से भरा हुआ है, वो पाप उसके अंदर उसको तंग कर रहा है, और उसको वो मेमना जो कि उसके लिए बहुत ही अजीज है. देखिए यीशु मसीह जब आए तो परमेश्वर के लिए वो एक लौता बेटा था. अगर हमारे घर में हमारे बच्चे को कुछ हो जाए तो हम क्या करते हैं, भागेंगे, इधर उधर करेंगे, अगर कुछ हो गया, बीमार हो गया या एक्सीडेंट हो गया, पूरी कोशिश करेंगे अपने बच्चों को बचाने की. परमेश्वर ने अपने बेटे, इकलौते बेटे को दिया, और वो मेमना जो कि इसराइलियों को लाना था वो बिल्कुल विदाउट ब्लेमिश, इट हैज टू बी विदाउट ब्लेमिश, नो स्टेन, नो सिकनेस एंड 1 year old, एंड देन दे हैड टू पुट देयर हैंड्स ओवर इट एंड आस्क फॉर फॉरगिवनेस ऑफ द सिनर. गिल्टी सिनर is placing his hands on the innocent victim, the little lamb that they have brought for sacrifice. तो आप ये सोचते हो कि ऐसे हालात में अगर हम देखें तो अगर वो अपने उस बच्चे को जिसको कि उसने पाला है, एक साल हो गया और वो देखने में इतना प्यारा है, उसको घर में सबसे ज्यादा उसको प्यार करते हैं, उसको जो वहाँ पे कुर्बानी के लिए ले जाता तो वो सिनर जो था वो अंदर से जो है अपने आप को बहुत बुरा महसूस करता था कि ये जो भेड़ का बच्चा मैं इसको लेके जा रहा हूँ, और वो कोशिश में रहता था कि मैं अगली बार ऐसा कुछ ना करूँ जिससे कि मुझे दोबारा ऐसा लाना पड़े. तो इसका जो था सिनर देन किल्ड द एनिमल, ओके, एंड देन सॉरफुल वे टू एक्सप्रेस, उसको बड़ा दुख लगता था जब वो उस जानवर को मारता था, और अपना लेकिन उसका विश्वास जो है वो मजबूत रहता था. यहाँ पे कह रहे हैं इस प्रकार, this is how the sinner received the forgiveness of his sins. इसको पापी को अपने गुनाहों की माफी इस तरीके से मिलती थी. और ये जो है after the priestly ministry, एडनेस याजक के पास ले जाएगा, याजक उसको ज़बा करेगा, कुर्बानी करेगा, and then his sins would be forgiven. And this is how we see priestly ministry's sacrifices through his faith in the substitutionary death of the coming Redeemer, that is Jesus Christ. जब तक यीशु मसीह इस दुनिया में नहीं आते तब तक लोगों को इसी तरीके से माफी मिलती रही, जब वो एक साल का मेमना लेकर आते थे और कुर्बानी चढ़ाते थे. The New Testament recognizes Jesus Christ as the Son of God, as the Lamb of God,
which takes away the sins of the world. यहूना 1:29 में जो है बच्चा बताया गया कि वो इस जगत के पाप, वो देखो परमेश्वर का मेमना जो इस जगत के पाप अपने सर पे लेके जाता है। यहाँ पे जो है प्रेडिक्शंस दी गई थी, प्रॉमिस मेसिया वुड कम थ्रू अब्राहम्स लाइन। जेनेसिस उत्पत्ति 22:18 में हम देखेंगे कि यहाँ पे किस तरीके से जो है बताया गया 22:18 में कि प्रॉमिस्ड मसीहा किस तरीके से आएगा और पृथ्वी की सारी जातियां अपने को तेरे वंश के कारण धन्य मानेंगी क्योंकि तूने मेरी बात मानी है। क्योंकि अब्राहम वाज वेरी फेथफुल टू गॉड एंड गॉड प्रॉमिस्ड हिम दैट द मसीहा इज गोइंग टू कम फ्रॉम हिज जनरेशन एंड देयरफॉर लाइन ऑफ जनरेशन। सो अब्राहम के सीड से या अब्राहम के वंश से यीशु मसीह को पैदा होना था। यशायाह 9:6-7 में क्या कह रहा है, यशायाह प्रोफेसीड दैट सेवियर वुड कम एज ए मेल चाइल्ड एंड वुड बी बोथ ह्यूमन एंड डिवाइन। और ये जो पैदा होगा बच्चा, ये किस तरह का होगा, मेल चाइल्ड होगा, ओके, फीमेल चाइल्ड होगा। दूसरा ये डिवाइन, दिव्य शक्ति से जो है इसकी पैदाइश है, पवित्र आत्मा के जरिए ये पैदा होगा और मनुष्य की भेष में, मनुष्य की शक्ल में वो मनुष्य के बीच में रहेगा। ये जो यशायाह नबी की जो प्रोफेसी है, एक बार मैं इसको पढ़ लेती हूँ और आपको पता रहेगा, यशायाह 9:6-7, ओके, तो यह 9:6-7 यहाँ भी इस तरीके से लिखा हुआ है, क्योंकि हमारे लिए एक बालक उत्पन्न हुआ और हमें एक पुत्र दिया गया और प्रभुता उसके कंधे पे होगी और उसका नाम अद्भुत युक्ति करने वाला, पराक्रमी परमेश्वर, अनंत काल का पिता और शांति का राजकुमार रखा जाएगा। ये भविष्यवाणी जो यशायाह नबी की यहाँ पे दी गई है, इसको हम आगे देखेंगे अपने अगले भाग, इस पार्ट टू, गॉड द सन, ये पार्ट टू में हम देखेंगे ये प्रोफेसी, भविष्यवाणी कैसे फुलफिल होती है। वी विल सी दिस, हाउ दिस इज गोइंग टू बी फुलफिल्ड इन पार्ट टू ऑफ दिस सीरीज दैट आई एम गोइंग टू गिव इट टू यू टुमारो इन माय नेक्स्ट मैसेज। मे गॉड ब्लेस यू एज वी स्टडी अपॉन द वर्ड ऑफ गॉड, स्पेशली गॉड द सन। परमेश्वर आपको आशीष दे जब हम परमेश्वर के पुत्र के बारे में सीख रहे हैं। आइए दुआ करें। प्यारे खुदावंद, हम तेरा धन्यवाद करते हैं, तुमने ये मौका दिया कि हमने ये समाचार जो है, संदेश लोगों तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। खुदा, तू ही उनके दिलों को छू सकता है, उन्हें दे कि वो इसको पढ़ें, इसको सुने और बाइबल से जो टेक्स्ट हैं उसको भी पढ़ने वाले बने और अपने आप को एक विश्वासी, मजबूत विश्वासी बनाने वाले बने, ताकि तेरे घर में खुशियां मनाई जा सके। जो कोई भी इस मैसेज को सुनेगा उसको आशीष कर और ताकि वो दूसरे लोगों को इसको शेयर करने वाला बने। हमारी इस छोटी सी विनती को सुनना कबूल कर, तेरे प्यारे बेटे यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। गॉड ब्लेस यू।